हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और आज की वीडियो है कि जिन बच्चों को कफ और कोल्ड की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम रहती है, थ्रू आउट द ईयर कफ और कोल्ड जो है वो रहता ही रहता है, उन बच्चों के लिए एक रेसिपी है, एक होममेड नुस्खा है हमारे पास, जो कि मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसको कि बोलते हैं अजवाइन और गार्लिक की पोटली। तो उसको कैसे बनाते हैं, उसके लिए चलिए आज हमारी किचन में चलते हैं और वीडियो देखते हैं। इसके क्या क्या फायदे हैं, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। वेलकम बैक टू आवर किचन। और चीज़ें मैंने तैयार कर ली हैं, जल्दी से इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले 2 गार्लिक लिए हुए हैं, जो कि मीडियम साइज़ के हैं, बहुत छोटे भी नहीं लेने हैं, बहुत बड़े भी नहीं लेने हैं। 2 क्लोव्स हैं गार्लिक की, और ये 1 चम्मच अजवाइन लिया हुआ है। और उसके बाद ये एक बाउल में मैं इसको पीसूँगी, तो बाउल में इसको अच्छे से हम क्रश करेंगे। 2 कॉटन क्लोथ्स लिए हैं, किसी भी कलर के ले सकते हैं, इसमें कलर का कोई वैसा नहीं है, बस इसका क्लोथ का कलर नहीं निकलना चाहिए। और चलिए इसको अच्छे से ग्राइंड करते हैं, अच्छे से क्रश करते हैं पहले तो। और गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम पे हम इसको ड्राई रोस्ट करेंगे, बिल्कुल ड्राई रखेंगे। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल ड्राई है, मैंने कोई भी चीज़ ऐड नहीं करी है। अब अजवाइन डालेंगे 1 चम्मच और इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। इसमें से फ्रेगरेंस आने लगती है, वो अच्छी होती है। और उसके बाद हम डालेंगे गार्लिक और अजवाइन का जो फ्रेगरेंस है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, वही कफ और कोल्ड को ठीक करती है। उसकी फ्रेगरेंस से ही कफ और कोल्ड जो है वो ठीक होते हैं। और इसको अच्छे से ड्राई रोस्ट कर ले। थोड़ा थोड़ा सा जलने जैसी स्मेल आने लग जाती है, लेकिन वो अजवाइन और गार्लिक की जो मिक्स होकर फ्रेगरेंस आती है, उसकी फ्रेगरेंस होती है वो। तो ये आप देख सकते हैं अच्छे से रोस्ट हो रहे हैं, ड्राई हैं बिल्कुल, और ये रेडी हो चुका है। अब इसको एक बाउल में निकाल के फिर हम इसकी पैकिंग जो है वो स्टार्ट करते हैं। अभी ये कॉटन क्लॉथ जो है वो, एक कॉटन क्लॉथ जो है वो मैंने लिया हुआ है, उसमें सारा मटेरियल डाल दिया है। और इसको डालकर फिर हम इसको इसमें अच्छे से एक नॉट लगाएंगे, इसको अच्छे से सिक्योर करेंगे, ताकि ये जो हमारा मटेरियल है वो बिल्कुल भी निकले ना। तो इसको अच्छे से पैक कर लेते हैं, इसमें नॉट लगा देते हैं। अगर आपको बड़ा कपड़ा चाहिए तो बड़ा भी ले सकते हैं। मेरे लिए ईजी है, क्योंकि मैंने पहले भी कई बार ये बनाए हुए हैं। ये जो पोटली है वो कई बार बनाई हुई है, तो इसलिए मेरे लिए ये इजी है। अगर आपको बड़ा क्लॉथ लेना है तो बड़ा भी ले सकते हैं। होम रेमेडी है, विदाउट मेडिसिन हम अगर कफ और कोल्ड को ठीक कर सकते हैं। तो ये स्टार्टिंग में ही रेमेडीज़ यूज़ होती हैं, अगर कफ और कोल्ड ज़्यादा बढ़ जाए तो मेडिसिन लेनी ही पड़ती है। ये सिक्योर हो चुका है। दूसरी साइड से दूसरा क्लॉथ हम यूज़ कर रहे हैं इसको सिक्योर करने के लिए, ताकि बाहर वाला क्लॉथ हम निकाल के वॉश भी कर सकते हैं और अंदर वाले का जो है वो बिल्कुल साफ़ रहेगा। इसको रबर के साथ मैं एक सिक्योर कर रही हूँ अच्छे से। ये देखिए, ये अच्छे से पैक हो चुका है। अब जैसे कि आपने देखा कि अजवाइन और गार्लिक की पोटली को कैसे बनाते हैं, तो बहुत ही इजी है इसको बनाना। अब बात करते हैं इसके फायदों की। इससे जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा कोल्ड रहता है, कफ कोल्ड रहता है, जैसे कि थ्रू आउट द ईयर कुछ बच्चों को कफ कोल्ड रहता ही रहता है, कुछ न्यूबॉर्न्स बेबीज को भी कफ कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत जल्दी हो जाती है। तो क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी बहुत वीक होती है, इसलिए उनको जल्दी कफ और कोल्ड जो है वो अपने पकड़ में ले लेते हैं। इसलिए इन बच्चों को हमें ये पोटली जो बना के उनके पिलो के पास रखनी होती है, जिससे कि इसकी जो फ्रेग्रेंस होती है वो बच्चे को कफ और कोल्ड से रिलीफ देती है। और जिन बच्चों में अस्थमा की प्रॉब्लम होती है उन बच्चों को भी ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल होती है। जब भी अनाहित को भी समर्स में या विंटर में जब भी कफ और कोल्ड होता था, तो मैं उसके लिए ये पोटली हमेशा ही उसके पिलो के पास रहती थी। और ये थोड़ी सी बड़ी हम साइज की बनाए, ताकि बच्चा जो है वो खेलता भी रहे। बच्चा माउथ में भी डाले तो कोई ऐसे डरने वाली बात नहीं होती है, क्योंकि इसमें हमने अजवाइन और गार्लिक ही यूज किया है। गार्लिक जो है वो पेट के कीड़ों को खत्म करता है, और अजवाइन जो है वो पेट की गैस को खत्म करता है, और इन दोनों का मिक्सचर जो है वो कफ और कोल्ड से रिलीफ देता है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा। और एक और फिर से वही रिपीट करूंगी कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है तो प्लीज अपने नाम के साथ डन जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपका नाम जरूर लूंगी अपनी वीडियो में। अगर तो फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय।